हेलो फ्रेंड, हमारे चैनल आर्टिस्टी होम पे आपका स्वागत है। आज हमने इस वीडियो में बहुत ही प्यारे से क्विलिंग से ये फ्रिज मैग्नेट तैयार किया है। ये देखिए, ये हमने 6 तरह के डिफरेंट डिज़ाइन के बनाया है। इसमें देखिए हमने बर्ड बनाया है। देखिए सारे कितने प्यारे लग रहे हैं। तो चलिए देरी किस बात की, बनाना स्टार्ट करते हैं। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दें ताकि इसी तरह की इंटरेस्टिंग वीडियो आपको मिलती रहे। इसके लिए यहाँ पे हमने ये हार्ट शीट लिया है। इस पे हमने हार्ट शेप ड्रॉ कर ली है। इसको हम कट कर लेंगे। तो इसके हम 2 पीस कट करेंगे। ये देखिए, ये हमने कट कर लिया है। इसी तरह से सेम साइज़ का हमने एक और कट कर लिया है। अब इसको हम दोनों को एक साथ स्टिक कर देंगे। ये देखिए, ये हमारा दोनों पीस स्टिक हो गया है। ये 2 पीस स्टिक करने से हमारा हार्ट जो है थोड़ा थिक हो गया है। अब इस पे हम कलर करेंगे। तो इसको हम हाफ ब्लैक और हाफ रेड करेंगे। तो इसके लिए हमने एक्रेलिक कलर लिया है। इसी से हम कलर कर देंगे। ये देखिए, कलर हो गया है हमारा, पूरी तरह से ड्राई हो गया है। अब इस पे हम आउटलाइन तैयार करेंगे। तो इसके लिए हमने रेड कलर का स्ट्रिप लिया है। इसके चारों तरफ हम इसको स्ट्रिप लगा देंगे। ये देखिए, चारों तरफ हमने आउटलाइन कर दिया है। अब इसके बाद से हम इसमें दोनों साइड रेड और ब्लैक कलर का फिल करने के लिए हम सर्किल बनाएंगे। तो ये ब्लैक कलर का हमने स्ट्रिप लिया है। इससे हम छोटा सा सर्कल तैयार करेंगे। ये देखिए, इसी तरह से रेड भी बनाएंगे हम। ये देखिए, रेड ब्लैक का हमने तैयार कर लिया है। इसी तरह से हमने और भी तैयार कर लिया है दोनों का। अब हम इसको दोनों साइड में ब्लैक और रेड में रेड फिल करेंगे। ये देखिए, ब्लैक लग गया है। इसी तरह से हम रेड में भी लगा लेंगे। ये देखिए, ये हमारा बनके तैयार हो गया है। अब हम इस पे कुछ फ्लावर फिलर लगा के इसको डेकोरेट करेंगे। तो इसके लिए यहाँ पे हमने लाइट पिंक और डार्क पिंक कलर का 11 सेंटीमीटर का ये 3 mm का स्ट्रिप लिया है। इन दोनों को स्टिक कर देंगे।
इसी से हम अपना पेटल तैयार करेंगे। इस तरह से करके हम इस अपने स्टिक पे इसको इस तरह से फोल्ड कर देंगे। अब इसके ऊपर से हम लाइट पिंक शेड का स्ट्रिप लेके हम इसका आउटलाइनिंग कर देंगे। तो इसको हम 4 टाइम घुमाएंगे। ये देखिए इस तरह से बन गया है। इसी तरह से यहाँ पे हमने 5 पेटल और तैयार कर लिया है। इन सबको हम स्टिक कर देंगे। अब इसके लिए हम सेंटर पीस तैयार करेंगे। तो इसी तरह से हमने 11 सेंटीमीटर का ये स्ट्रिप ले लिया है। इन दोनों को मिलाकर इसे हम सेंटर पीस तैयार करेंगे। ये देखिए ये हमारा फ्लावर बन गया है। अब इसके बाद से हम कुछ फिलर तैयार करेंगे। तो इसके लिए हमने 14 सेंटीमीटर का लाइट ग्रीन का एक स्ट्रिप लिया है। इससे हम टीयर शेप बनाएंगे। ये देखिए ये बन गया। इसी तरह से हमने और भी बना लिया है। इसके बाद से एक स्ट्रिप लेके हम इसको हाफ से इस तरह से फोल्ड करके दोनों को एक साथ स्टिक कर देंगे और इसी पे हम अपना लीफ स्टिक करेंगे। इसके बाद से यहाँ पे हमने डार्क ग्रीन कलर का एक स्ट्रिप लिया है। हमारी 11 सेंटीमीटर की है। इससे हम आई शेप में इस तरह से लीफ तैयार करेंगे। ये देखिए इसी तरह से यहाँ पर और भी तैयार कर लिया है। इसके बाद से इसको भी हम स्टेम तैयार करेंगे इसका। तो इसको हाफ से हम इसको एक साथ स्टिक कर देंगे। ये हमने थोड़े से छोटे बड़े बनाए हैं। तो
जो सबसे स्मॉल पेटल होगा उसको हम सबसे आगे स्टिक करेंगे और उसके बाद से बढ़ते क्रम में हम इसको स्टिक कर लेंगे। आगे छोटे रखेंगे और पीछे बड़े रखेंगे। ये देखिए, ये दोनों हमारा बनके तैयार हो गया। अब इसके बाद से कुछ हम स्मॉल फ्लावर तैयार करेंगे। तो इसके लिए हमने डार्क पिंक कलर का स्ट्रिप लिया है। ये हमारा 22 सेंटीमीटर का है। इससे हम एक आई शेप में पेटल तैयार करेंगे। ये देखिए, इसी तरह से यहाँ पे हमने और भी तैयार कर लिया है। उससे हम एक फ्लावर तैयार करेंगे। इसका सेंटर पीस बनाने के लिए हमने यहाँ पे लाइट शेड कलर का स्ट्रिप लिया है 11 सेंटीमीटर का। इससे हम एक टाइट कॉइल बनाएंगे और इसके मिडिल में स्टिक करेंगे। ये देखिए, ये हमारा फ्लावर तैयार हो गया। इसी तरह से यहाँ पे हमने एक और फ्लावर बना के तैयार कर लिया है। अब इसके बाद से यहाँ पे हमने ये रेड कलर का और एक लाइट पीच कलर का 11 सेंटीमीटर का हमने स्ट्रिप लिया है। इससे हम दोनों से ही टीयर शेप में ड्रॉप तैयार करेंगे। ये देखिए, इस तरह से तैयार कर लिया। इसी तरह से हमने यहाँ पे और भी तैयार कर लिया है। इसको भी हम स्टेम एक तैयार करके और उसको हम स्टिक करेंगे। इस तरह से हम दोनों कलर के मिक्स करके इसको बनाएंगे। ये देखिए, इस तरह से बन गया है। अब इसके बाद से यहाँ पे हमने फ्लावर जिस तरह से हमने बनाया था इसका एक छोटा सा पेटल तैयार कर लिया है। अब इसके लिए बर्ड तैयार करेंगे। तो उसके लिए हमने ये 11 सेंटीमीटर का ग्रीन कलर का लिया है। इससे हम इसको आई शेप में पेटल तैयार करेंगे। दोनों को स्टिक करके और बीच सेंटर में हम अपना फ्लावर का पेटल लगा देंगे। ये देखिए, और इसके बाद से यहाँ पे 10 सेंटीमीटर का हमने ग्रीन और 10 सेंटीमीटर का वाइट कलर का स्ट्रिप लिया है। इससे हम एक स्क्रॉल तैयार करेंगे।
इसी तरह से हमने छोटे बड़े और भी तैयार कर लिए हैं। सारी चीज़ें हमारी बनके तैयार हो गई हैं। अब हम इस पर सेट करेंगे। यहाँ पे देखिए हमने बीच बीच में कुछ ड्रॉप लगा दिया है, जिससे कि जब हम फ्लावर स्टिक करें तो उसको बेस मिल जाए। ये देखिए ये हमारा बन गया है। अब इस पे हम कुछ हाफ कट बॉल लगाएंगे। ये हमारे पास बॉल हाफ कट बॉल है, इसको स्टिक करेंगे। ये देखिए ये हमारा बनके तैयार हो गया है। अब यहाँ हम पीछे, ये हमारे पास छोटा सा मैग्नेट, हम यहाँ पे इसको स्टिक कर देंगे। इसके लिए हमने ये 700 ग्लू लिया है, इसी से स्टिक कर देंगे। ये देखिए ये हमारा मैग्नेट ड्राई हो गया है। देखिए ये हमारा हार्ट शेप फ्रिज मैग्नेट बनके तैयार हो गया। देखिए ये कितना प्यारा लग रहा है। इसी तरह से हमने और भी बनाया है। रेड, येलो, पिंक, ऑरेंज और ये और पिंक। और इसमें देखिए हमने बर्ड बनाया है। देखिए सारे ही फ्रिज मैग्नेट कितने प्यारे लग रहे हैं। आई होप कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। तो हमारे चैनल आर्टिस्टी होम को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें।